अशोक और श्रेया जी आपके लिए प्यार भरी शायरी लेकर आए हैं। तो चलिए शायरी स्टार्ट करते हैं। तेरे चेहरे में मेरा नूर होगा, तेरे चेहरे में मेरा नूर होगा, फिर तू ना मुझसे कभी दूर होगा। सोच क्या खुशी मिलेगी, सोच क्या खुशी मिलेगी, जान उस पल जिस पल तेरे मांग में मेरे नाम का सिंदूर होगा। जान उस पल जिस पल तेरे मांग में मेरे नाम का सिंदूर होगा।